जैसा कि आजकल का मौसम आप लोगों को पता है कि बहुत ही खुश्क है। इसमें खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार ये सब है। तो अगर आप इन सब चीज़ों से बग़ैर मेडिसिन के ठीक होना चाहते हैं तो मैं आपको उसका एक सलूशन बताती हूँ। सुबह जब आप उठें तो नाश्ते में 2 बॉइल्ड एग, 2 उबले हुए अंडे खाएं और साथ में जो आप नाश्ता करते हैं वो भी कर सकते हैं। लेकिन अगर 2 बॉइल्ड एग आपके लिए इनफ है सो बहुत अच्छी बात है। उसके ऊपर आपने या तो जंगली पुदीना डाल के खा लें या ब्लैक पेपर, जो आपको अच्छा लगे। दिन में 2 सेब लाजमी, इसके ऊपर आपने नींबू डाल देना है ताकि आपको अच्छी तरीके से उसका टेस्ट अच्छा आएगा तो खाया जाएगा। और थोड़ी सा काला नमक अगर पसंद है तो डाल लें, ठीक। और नींबू ज़्यादा नहीं करना, थोड़ा डालना है। और रात को खाने में 2 कप सूप, वो सूप पीकर आपने बाहर ठंडी हवा में नहीं जाना बल्कि बिस्तर में ख़ुद को गर्म कर लेना है। ये 3 चीज़ें हैं, सुबह 2 उबले हुए अंडे, दिन को 2 सेब और रात को 2 कप सूप। यही वो 3 चीज़ें जो आपको मेडिसिन से बचा सकती हैं और आप ख़ुद ब खुद इस वायरल इन्फेक्शन से ठीक हो सकते हैं, जो वायरस फैला हुआ है एक सर्दियों का। खुश्क मौसम है इस वजह से हो रहा है। एंड सेकंड, थर्मोस भर के अपने पास रख लें, उसके अंदर उबला हुआ पानी डाल लें जैसे चाय की तरह होता है और आपने आधे घंटे के बाद आधी प्याली पीनी है। गले को खुश्क नहीं रहने देना। आप जितना गले को खुश रखेंगे ये जो वायरस है उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता रहेगा। तो अपने गले को हमने खुश्क नहीं होने देना। सो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।